थोड़ा कैमरा में प्रॉब्लम होता है, इसलिए 2-3 वीडियो हो जाता है। हम कोशिश करते हैं मतलब बड़ा हो जाता है, बड़ा आने से आप लोग को भी दिक्कत होगा। तो दोस्तों इसका कंप्लीट साइलेंसर लग गया, अभी सेट पैनल लगाए थे, चाबी को करते ऑन और करते दोस्तों स्टार्ट। इसको साउंड सुनिए इसका, हम पहले भी बोले थे इसका। तो दोस्तों साउंड देखिए इसका, अब बंद हो गया था ये भाई। तेल कैसा दिया, ऊपर में किया ना कि नहीं? तेल कौन दिया कौन? तो दोस्तों बंद पड़ जाता, हम लोग तेल पर चेक किए, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है दोस्तों। थोड़ा नजदीक आओ, साउंड सुनो इसका। तो दोस्तों नजदीक आओ, इसका साउंड सुनिए दोस्तों। करते बंद, कर दे बंद, पंखा बंद करो, सब पंखा है सब बंद करो। तो इसका साउंड हम सुनाते हैं दोस्तों। अभी आपका पंखा बंद कर दे, करते हैं सेल्फ इसको। तो दोस्तों बिल्कुल सू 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 कर रहा है साउंड, देखे मेरा शक्ल भी दिखा दो। तो दोस्तों इसका साउंड बिल्कुल कम हो गया, कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों इधर का काम कंप्लीट। पहले सुबह हम लोग एक बार वॉश कर ले, फिर एक बार पानी मार लेते थे ना, बिल्कुल टच हो गया। एक बार लगाओ चाबी को, स्टार्ट करना पड़ेगा फिर से। चाबी फंसाना सीखो पहले। तो दोस्तों चाबी फंस गया, मारते सेल, देखे हो गया। अब मारते इसको ठीक से होता कि नहीं है वो भी देखना जरूरी है। तो बिल्कुल टाइम है दोस्तों, इसका जो दोस्तों साउंड है ना बिल्कुल टाइम होगा। तो दोस्तों मेरे को जैसा डाउट हुआ था वैसा साउंड मानेंगे, जैसा हम छोटा डालेंगे इसका पल्सर का साउंड सू सू करेगा, सू सू आ गया। जैसा हम बनाने का कोशिश किए तो ऐसा सेम हो गया दोस्तों। देखिए इस हम लोग डाले, पीला पहले पीला तो मिला का इंजन ऑयल भाग और ये हो गया शोरूम का जेन्युइन बिल भी दोस्तों। इसमें और भी बहुत सारा पार्ट लग गया। मेरे पूरे एयर फिल्टर हम देखा नहीं सकते, एयर फिल्टर खराब हो गया, उसका हिसाब किए थे। जिनका बाइक उनको हम बता दे, गाड़ी मेरा मजदूरी 600 रुपया मजदूरी लेके दोस्तों कितना 4300 या 4400 के आसपास हुआ था। 4500 मान चले तो 4000 से ऊपर 5000 से कम 4500 रुपया बिल हो गया। इसका कंप्लीट होगा। किला स्लेट का काम हो गया दोस्तों, हाफ इंजन का काम होगा, बाल टाइमिंग चेन ये सब का काम होगा 4500 में कंप्लीट। तो दोस्तों बाद में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, हेडलाइट बाट लगेंगे तो 200 रुपया ले लेंगे, तो 45 4700 4800 मतलब 5000 में आपका बाइक डांस हो गया। साउंड भी सूं करता है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा तो थोड़ा सा भी लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों देखिए ये पिस्टन हो गया उषा कंपनी का, ये किला प्लेट हो गया, ये सेंटर हॉक हो गया, ये सब जेन्युइन डाल दे ताकि पल्सर के चलाने में मजा आएगा, पिकअप भी ट्रांस। और अभी पेट्रोल का दोस्त, पेट्रोल का कीमत तो महंगा है। ये बिहार में हम कल गए थे तो 108 रुपया 11 पैसा है, मतलब कुछ दिन बाद 110 रुपया होने वाला है हम लोग का एरिया में, बेंगलोर में। इस एरिया में मेरा गैरेज है दोस्तों 103 रुपया का ही, बस 103 रुपया मान चले। बिहार में होगा 108 रुपया कुछ पैसा। तो दोस्तों वीडियो आज के लिए यहीं पे एंड करते हैं।